आइए जानते हैं मरने के बाद मुर्दे के साथ क्या क्या होता है तदफीन यानी दफनाने के एक दिन बाद यानी ठीक 24 घंटे बाद इंसान की आंतों में ऐसे कीड़ों का गिरोह अपने काम में लग जाता है जो मुर्दे के पखाने के रास्ते से निकलना शुरू हो जाता है साथ ही नाकाबिले बर्दाश्त बदबू फैलना शुरू करता है जो दरअसल अपने हम पेशा कीड़ों को दावत देते हैं ये ऐलान होता है की बिच्छू और तमाम कीड़े मकोड़े इंसान के जिसम की तरफ हरकत करना शुरू कर देते हैं और इंसान का गोश्त खाना शुरू कर देते हैं तदफीन के तीन दिन बाद सबसे पहले नाक की हालत तब्दील होना शुरू हो जाती है छह दिन के बाद नाखून गिरना शुरू हो जाते हैं और नौ दिन के बाद बाल गिरना शुरू हो जाते हैं सत्रह दिन बाद पेट फट जाता है और दीगर आजा बाहर आना शुरू हो जाते हैं साठ दिन के बाद मुर्दे के जिस्म से सारा गोश्त खत्म हो जाता है नब्बे दिन के बाद तमाम हड्डियाँ एक दूसरे ऐसी जुदा हो जाती है एक साल बाद तमाम हड्डियाँ बहुत हो जाती है और बिल आखिर जिस इंसान को दफनाया गया था उसका वजूद खत्म हो जाता है ऐ लोगों गुरूर तकबर हिर लालच घमंड दुश्मनी हसद उग्ज जलन इज्जत वकार नाम बादशाही ये सब कहा जाता है सब कुछ खाक में मिल जाता है इंसान की हैसियत ही क्या है मिट्टी से बना है मिट्टी में दफन होकर मिट्टी हो जाता है पाँच या छह फिट का इंसान कब्र में जाकर वे नामो निसा हो जाता है दुनिया में अकड़ कर चलने वाला कब्र में उसकी हैसियत सिर्फ मिट्टी रह जाती है लिहाजा इंसान को अपनी अबदी और हमेशा की जिंदगी को खूबसूरत पुरसकून बनाने के लिए हर वक्त फिक्र करनी चाहिए हर नेक अमल और इबादत में इखलास पैदा करना चाहिए और खात्मा बिलखैर की दुआ करनी चाहिए अल्लाह ताला मुझे और आप सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए आमीन फॉलो अस फॉर मोर इन्फॉर्मेशन एंड प्लीज शेयर दिस वीडियो विद वालेकुम